बात तो अस्सलाम वालेकुम। ये वही बंदा है और इसको मैंने आज छोड़ना नहीं है। ये उस दिन मुझसे चैलेंज ले गया था, आज भी और इंशाल्लाह लेके जाऊंगा आज बदला लेना है इससे। इंशाल्लाह। तो चलो देखते हैं टाइम ज़ाया करने के बगैर, और इस बार हम खाएंगे साथ ही 1 मिनट के अंदर ख़त्म करने का। ख़त्म नहीं हुआ तो ये स्प्रे ये दोनों पे होगा, आज तेरे ऊपर ठीक है? मार के जाऊंगा इंशाल्लाह। चलो जी स्टार्ट करें फिर। चलो बिस्मिल्लाह।